दोस्तों क्या होगा जब एक से एक महंगे हेलमेट को ट्रक के टायर के नीचे रख दिया जाए। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को किया है एमआर इंडियन हैकर चैनल ने। दोस्तों इस वीडियो का पूरा क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। दोस्तों जब तक आप ये हेलमेट लगा रहे हैं आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों अब बारी आती है ट्रक चढ़ाने की। दोस्तों आप देख सकते हैं ये ट्रक चढ़ते ही टूट गया। और दोस्तों अब बारी आती है दूसरे हेलमेट की। दोस्तों जब इस हेलमेट को भी रखा गया तो ये हेलमेट भी ज़्यादा देर नहीं टिक पाया और ये भी चून हो गया। दोस्तों थोड़ी देर के बाद दूसरे हेलमेट को रखा गया तो वो भी हेलमेट ज़्यादा देर नहीं टिक पाया। दोस्तों आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ट्रक के आगे कोई भी हेलमेट टिक नहीं सकता। अब 1500 वाले की बारी आती है। दोस्तों 1500 वाला भी टिक नहीं पाता। दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए आपके पास कौन सी बाइक और या गाड़ी है।